लकड़ी भी ला, चूल्हा बनाएंगे अभी हैदराबादी बिरयानी का मजा है। तो दोस्तों हम लोग जा रहे हैं पिकनिक, और पिकनिक में बहुत ही अच्छा एडवेंचर जगह है। ये रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट का सबसे अच्छा एडवेंचर स्पॉट है। चलिए आप लोग को दिखाते हैं लास्ट तक वीडियो को एंड तक बने। तो दोस्तों फाइनली हम लोग पिकनिक स्पॉट में पहुंच चुके हैं। सीन दिखाते हैं, पहाड़ है, देखिए क्या है खूबसूरत नज़ारा, पानी एकदम ब्लू पानी है। तो दोस्तों हम लोग ईंट जुगाड़ कर रहे हैं, चूल्हा बनाएंगे अभी, और यहीं पे अभी हम लोग बनाने वाले अभी खाना। तो दोस्तों देखिए एक भाई ला रहे हैं लकड़ी ढूंढ के, और इधर देखिए चूल्हा रेडी हो रहा है। गांव का यही देखिए, इधर भी गांव का यही कल्चर दोस्तों आपस में जोड़ के रखता है। यही मिट्टी है, यही कल्चर है जो आपस में जुड़ के रहता है। मटन के लिए प्याज रेडी हो रहा है, स्पेशल मटन का टिकिया है दोस्तों, स्पेशल देखिए मटन टिकिया बन के रेडी है, और मटन कबाब भी बन रहा है दोस्तों। देखिए ये है रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट का सबसे खूबसूरत एडवेंचर स्पॉट। यह पिकनिक स्पॉट बहुत ही खूबसूरत जगह पे है, सदियों से यहाँ पूर्वज से चलते आ रहा है यहाँ पे इस जगह पे। तो देखिए मुजाहिद ईरानी चाय की तैयारी में, ये भी रेडी हो चुका है मटन का। देखिए बिरयानी की तैयारी हो रहा है दोस्तों। देखिए लोग यहाँ पे मटन टिकिया और मटन का कबाब पूरा तैयार हो रहा है। खस्सी का एकदम पूरा ज़बरदस्त वाला आया है माल, और यहाँ पे चल रहा है देखिए सलाद और टिकिया और मटन कबाब पूरा चल रहा है। भाई लोग मिजाज आनंद लेते दोस्तों, एक नंबर बना है दोस्तों। ऐसा टिकिया बना है कि कभी खाए नहीं दोस्तों। एकदम हैदराबाद बेंगलोर में भी ऐसा टिकिया नहीं मिला, एकदम लाजवाब बना था। और कबाब मटन कबाब तो कहना ही नहीं दोस्तों, काबुली टिकिया एक नंबर बनाए हैं हजरत। देखिए अब मटन हैदराबादी बिरयानी का दोस्तों। अब पहले हम लोग देखिए ईरानी चाय बनाया था मुजाहिदर, हम लोग पी रहे हैं। उसके बाद आप लोग एक पार्ट बाकी है जो मटन बिरयानी में जो बनने वाला। देखिए मटन में पूरा आइटम डला रहा है, देखिए लोग यहाँ पे बहुत मज़ा आने वाला है। देखिए किस तरह से अभी सलाद का आइटम है, और ये दूसरा पार्ट काफ़ी वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए दूसरा पार्ट जो है बिरयानी का कैसे बन रहा है हैदराबादी मटन बिरयानी, वो भी आप लोग देखिए, और मज़ा आने वाला है दोस्तों वीडियो के एंड तक। अब वीडियो कैसा लगा है दोस्तों एक बार कमेंट करके बताइए, और वीडियो को लाइक कीजिए। जो नया चैनल को सब्सक्राइब कर लिए फॉलो कर लीजिए दोस्तों। तो चलिए आप